हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आजकल के जमाने में हम जब कभी भी न्यूज देखते हैं, न्यूज में हर रोज टेक्नोलॉजी के बारे में कभी ना कोई एक नया अपडेट निकल के आता है। वर्ल्ड के सबसे बड़े टेक जायंट्स में से एक Xiaomi ने एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया है उनके फास्ट चार्जिंग के रिलेटेड। आजकल के जमाने में आपके फोन में जो बैटरी कैपेसिटी दिया जाता है वो बहुत ज्यादा दिया जाता है, लेकिन आपके पास उतना टाइम नहीं रहता है, क्योंकि आजकल के जमाने में सभी जो है वो मोबाइल के ऊपर ही भरोसा करके चलते हैं। तो मोबाइल को जल्दी से जल्दी चार्ज कर पाए ऐसे टेक्नोलॉजी जो इनोवेशन हुआ था वो Xiaomi के द्वारा ही हुआ था। आज से 2-3 साल पहले तक सभी यूजर्स जो अपने मोबाइल को यूज करते थे फास्ट चार्जिंग के बारे में उतना नहीं पता था। तो आप फास्ट चार्जिंग के बारे में बात करें और Xiaomi का बात ना आए ऐसा तो नहीं हो सकता है, क्योंकि कुछ ही दिन पहले हाइपर चार्जिंग के रिलेटेड Xiaomi ने एक बहुत ही बड़ा अपडेट दिया था जो कि था AR चार्जिंग। मतलब आप घर में वो डिवाइस अगर आप रखते हैं तो आप गेम खेले, मोबाइल में बात करें या कुछ भी तरीके से मोबाइल को यूज करिए, आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली चार्ज होता रहेगा। यहाँ पे वैसे ही एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट जो है Xiaomi ने किया है, जो कि Xiaomi का साउंड चार्जिंग क्या है इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बताऊंगा, इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा। क्या कुछ इसका अपडेट निकल के आया है, कब तक ये लॉन्च होगा, और अगर ये लॉन्च होगा तो कौन से फोन में ये लॉन्च होगा और आपको कब तक मिलेगा। तो चलिए, ये साउंड टेक्नोलॉजी जो है, साउंड से आपका साउंड वाइब्रेशन से कैसे आपका फोन चार्ज होगा, इसका थोड़ा सा अपडेट आपको बता देते हैं, क्योंकि नया अपडेट टेक्नोलॉजी के रिलेटेड आया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। छोटा सा वीडियो है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो मैं विक्रम, आप देख रहे हैं अनबॉक्स न्यू क्रिएटिविटी, जहाँ पे मैं अनबॉक्स करता हूँ प्रोडक्ट को, सोशल ट्रेंडिंग न्यूज के बारे में आपको बताता हूँ। जो भी ट्रिक्स एंड टिप्स होता है वो मैं करता हूँ आपके साथ शेयर। Xiaomi टेस्ट एजेंसी और चाइना नेशनल इंटेलेक्चुअल एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर्टी के साथ टाई अप करके ये जो टेक्नोलॉजी है इनको लाने का कोशिश कर रहा है। यहाँ पे यही बताया गया है कि जो ये साउंड चार्जिंग है ये इस तरीके से काम करेगा कि ये जो बाहरी जो वाइब्रेशन है, साउंड वाइब्रेशन, उनके ये जो काम, उनका जो ये टेक्नोलॉजी है 2 काम के ऊपर बेस करके बनाया जाएगा। एक है, पहला काम जो है वो साउंड वाइब्रेशन को कन्वर्ट करेगा मैकेनिकल वाइब्रेशन में, मैकेनिकल वाइब्रेशन से कन्वर्ट होके वो एसी में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब अल्टरनेटिंग करंट में कन्वर्ट हो जाएगा। अल्टरनेटिंग करंट से कन्वर्ट होकर आपके मोबाइल को ये चार्ज कर पाएगा। तो इनके द्वारा ये जो टेक्नोलॉजी के बारे में बताया गया है, अगर हाल फिलहाल में रियली में ये अपडेट को लॉन्च किया जाता है तो ये आपका एक के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो पूरी सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि अगर आप अपने मोबाइल को चार्ज करना चाहते हैं तो या तो फिर आपके घर में कोई इलेक्ट्रिक कनेक्शन होना चाहिए, या तो फिर आपके मोबाइल में जो है पावर बैंक या कोई ऐसा एक्सटर्नल सोर्सेस होना चाहिए जहां से आप अपने मोबाइल को चार्ज करेंगे। लेकिन यहाँ पे ये अपडेट जो टेक्नोलॉजी अपडेट आया है ये चार्जिंग के रिलेटेड, यहाँ पे क्या होगा कि आप कहीं पे भी जाएंगे वहां पे जो साउंड वाइब्रेशन, एनवायरमेंटल साउंड वाइब्रेशन है, वो साउंड वाइब्रेशन को कन्वर्ट किया जाएगा। कन्वर्ट करने के बाद आपके मोबाइल में चार्ज जो है बहुत ही अच्छी तरीके से फास्ट चार्ज हो जाएगा। तो यहाँ पे ऐसे तो कोई अपडेट नहीं है कि ये कब तक आएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट Xiaomi के द्वारा नहीं बताया गया, क्योंकि अभी ये टेस्टिंग फेज में है। उनके जो सारे आर्टिकल्स है, उनके आर्टिकल्स में यही बताया गया कि ये अभी टेस्टिंग फेज में है। अगर टेस्टिंग फेज से बाहर निकल के ये जो टेस्टिंग फेज है ये सक्सेस हो जाता है तो हम जल्द ही ये सारे यूजर्स के लिए जल्दी लेके आ जाएंगे मार्केट में। तो अगर ये सच में आ जाता है मार्केट में तो जो कोई भी चार्जिंग के रिलेटेड प्रॉब्लम है ये बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा, और आपका जो फोन में चार्जिंग के रिलेटेड इश्यूज है वो बहुत ही जल्दी इम्प्रूव भी हो जाएगा। मतलब आपके फोन में चार्जिंग के रिलेटेड कोई भी परेशानी आपको नहीं आएगा। अगर Xiaomi इसको मार्केट में लाता है तो ये बहुत ही अच्छा होगा यूजर्स के लिए। तो इसके बारे में नेक्स्ट अगर कोई भी अपडेट आता है तो मैं अपने चैनल में आपको और भी अच्छी तरीके से बता दूंगा। तब तक के लिए अभी इसके बारे में इतना ही इन्फॉर्मेशन, और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके इसके बारे में सारा कुछ आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं। तो यही था पूरा वीडियो। ऐसा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और मैंने जो पूरी इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ अच्छी तरीके से शेयर कर पाया हूँ। अगर आप चैनल में न्यू आए तो चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, बेल आइकन को करिएगा प्रेस, ताकि इस तरीके से बहुत से वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मेरे चैनल में वीडियो अपडेट के साथ ही मिल जाए। थैंक यू फॉर बीइंग अ वैल्यूएबल व्यूअर्स।